मेजवानी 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 वदनी कवल खेता नाम घ्या मेजवानी से खमंग मेजवानी देशस्थ को ग्रामस्थ समस्थ सिकेपी मालवणी अग्री और को मेजवानी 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 वेज नॉन वेज समसमी झंझणी आणि चटणी जिभेला पाणी खमंग मेजवानी नमस्कार खमंग मेजवानी ह्या आपल्या आवडत्या कार्यक्रमात मी सुषमा पोतदार आपल्या सगळ्यांचं मनापासून स्वागत करते आज आपण आलेलो आहोत नील सृष्टी सेक्टर चार नवीन पनवेल येथे आणि आपल्या सोबत आहेत नीलम कामरा नमस्कार नमस्कार स्वागत आप है आपका मेजबानी में आपका भी बहुत-बहुत स्वागत कसा तुम्ही मी छान आहे वर आज कुछ रेसिपी करणार आहे आज मैं व्हाइट पास्ता अच्छा हां पर गेल्या एपिसोडला पण तुम्ही पास्ताच केला होता आता सुधा पास्ता है मग वेगळा प्रकार आहे का ये हाँ अलग प्रकार का पास्ता है ये इसमें जो मैं पास्ता बनाने वाली हूं वो वाइट सॉस में अच्छा रेड सॉस हाँ, में हाँ वो, हाँ, वो रेड सॉस में था ये व्हाइट सॉस में जो क्रीम और मिल्क से बनेगी अच्छा अच्छा साहित्य क्या क्या गीत रहे हैं अपनी संगीय का हाँ, हाँ ये पैने पास्ता है मशरूम कॉर्न मैदा दूध बटर चीज़ लहसुन बेबी कॉर्न जुकुनी थोड़ा सा तेल लगेगा जो हम बॉयल करते वक्त पानी में डालेंगे काली मिर्च हर्ब्स ऑरिगेनो और क्रीम अभी मैंने इसमें पानी बॉईल करना रख दिया अच्छा। है आधी से अपने पानी है। अब बस इस पानी में थोड़ा सा तेल डालेंगे अच्छा। हमने इसमें अभी तेल डाल दिया है और अभी थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं ये अच्छा। नमक और तेल इसलिए डाला है कि इसको मिलाने से पास्ता आपस में चिपकेगा नहीं और पास्ते में थोड़ा सा नमकीन स्वाद भी आ जाएगा जे आपण इथे पाण्यामध्ये थोडंसं तेल घातलंय और आलाम इसको पास्ता कोसमे सात ते आठ मिनिट लिए बॉईल कर लेंगे आपण इथे पाण्यामध्ये थोडंसं तेल घातलं थोडंसं मीठ पण घातलेलं आहे आणि पास्ता उकळवायला ठेवलेला आहे याचं कारण असं की त्या पास्त्याला थोडासा मिठाचा थोडासा छान स्वाद पण येतो आणि तेल घातल्यामुळे तो चिकटत नाही अभी सात से आठ मिनट में बॉयल हो जाएगा हाँ। तब तक मैंने ये थोड़ी सी जुकुनी है ये काट लेती हूँ छोटी छोटी पीसेस में बाकी मैंने ये मशरूम और कॉर्न का बेबीकॉर्न बेबीकॉर्न हाँ बेबी कॉर्न हाँ। भी काट लिया है और कॉर्न के दाने दाने निकाल के कौन रखे हैं है? और इस पास्ता को हम व्हाइट सॉस में पकाने के बाद बेक करेंगे बेकिंग डिश में डाल बेक करना हाँ बेक करने के लिए हम उसमें ऊपर से ये जो ब्रेड क्रम्स है ना इसमें थोड़ा सा बटर मिक्स करके वो डालेंगे और ऊपर से चीज़ कस के डालेंगे अच्छा। और जब ये बेक होगा तो इसका ऊपर का कलर जो है ना बहुत सुंदर सुनहरी कलर आएगा अच्छा हाँ। फिर हम इसको पीसेस में कट करके सर्व कर सकते हैं आपको किसने सिखाया पास्ता बनाना जैसा कि आप जानते हैं बच्चों को आजकल बहुत शौक है पास्ता पिज्जा ये सब खाने का और मुझे कुकिंग का हाँ तो इसलिए मैं नई नई रेसिपी सीखती रहती हूँ चाहे इसके लिए मुझे कहीं से भी सीखना पड़े टीवी में बहुत सारे शोज आते हैं उसमें देख के सीखती हूं। या फिर मैगजीन पत्रिका में कोई ऐसी रेसिपी आती है, तो वो भी मैं नोट कर लेती हूँ अच्छा। तो मैं ट्राई करती रहती हूँ और ट्राई करके अच्छी अच्छा, बनी जाती है अब ये मैंने झुकनी काट ली है अभी हम देखते हैं पास्ता का क्या हाल है इसको अभी पाँच एक मिनट और लगेंगे बॉयल होने के लिए इसलिए हम इसको थोड़ी देर के लिए ना ढक देते हैं अभी ये पास्ता उबल रहा है तब तक आप बताइए ना कि क्या क्या हाँ करती है। मैं मेरे को कुकिंग का शौक शुरू से ही था आच्छा। और आच्छा। मेरा बेटा जो है कंप्यूटर इंजीनियर है उसने बोला कि मम्मी मैं आपके लिए कुकिंग की वेबसाइट बनाता हूँ अच्छा। और मेरे हस्बैंड ने भी मेरे को इसके लिए बहुत मोटिवेट किया कि इतनी अच्छी कुकिंग करती है तो इतनी अच्छी रेसिपीज बनाती है तो इसको दूसरों के साथ शेयर भी करना तो शेयर करने से तेरे को इतने लोग जानेंगे देखेंगे तेरी बनाई हुई डिशेज इसलिए मैंने एक और वेबसाइट बनाई बेटे ने वेबसाइट बना के दी तो मैंने हाँ। उसमें अपनी रेसिपीज़ अपलोड करनी शुरू कर दी आज मेरी उसमें वन थर्टी फाइव फोर्टी के करीब रेसिपीज़ हैं इसमें अच्छा। इंडियन लाइक्स भी आती हाँ बहुत और ये इंडिया में ही नहीं बाहर के देशों में भी देखी जाती है अच्छा रशिया में जापान में अमरीका में ऑस्ट्रेलिया में अलग अलग कंट्रीज में देखी जाती हैं और मुझे उनके कमेंट्स भी मिलते रहते हैं अच्छा कैसा लगता है अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है और मैं कुछ भी नया सीखती हूँ तो फिर मैं उसको अपने वेबसाइट पे बना के ट्राई करके और जब अपलोड करती हूँ अच्छा इसमें मेरे घर के परिवार के लोगों का बहुत बड़ा सहयोग है मतलब लड़का हेल्प करता है हस्बैंड हाँ लड़की भी हाँ लड़की भी अच्छी लगती है अभी ये देखो इसमें स्टीम आने लगी है और पास्ता बॉयल हो गया है तो हम इसको ढक्कन उतार के चेक कर लेते हैं एक पास्ता को हम इससे चम्मच से ब्रेक करके देख रहे हैं ये पक गया है और क्योंकि हमें इसको बेकिंग डिश में भी पकाना है इसलिए हम इसको अभी ज़्यादा नहीं पकाएंगे अच्छा अब इसको हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको छान लेंगे गर्म पानी निकाल लेंगे और फिर उसके बाद हम आगे तैयारी करेंगे अपनी अच्छा वाइट क्रीम सॉस बनाने की अब हम इसको छान लेते हैं आराम से अभी हमने एक दूसरी कढ़ाई ले ली है उसमें हम एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा बटर डाल लेंगे अच्छा और इसमें आप डालेंगे गार्लिक लहसुन डाल हाँ कटा हुआ लहसुन डाल दिया लहसुन हम इसलिए पहले पका लेते हैं कि बाद में ये सॉस में पकेगा नहीं अच्छा हाँ तो मक्खन में इसको पका लेंगे अच्छे से थोड़ा, थोड़ा ब्राउन कर लेंगे इसका तो इसका कच्चा स्वाद चला जाएगा और थोड़ा जो इसका फ्लेवर भी इसमें आ जाएगा बटर में जो बाद में सारे पास्ता के साथ मिलके अच्छा लगेगा झाला लहसुन थोड़ा सा ये कलर इसका चेंज होना चाहिए अभी तो थोड़ा कलर चेंज होगा तो मैं इसमें ये मैदा डाल के अब ये कसुर हो गया है अब मैं इसमें ये मैदा डाल के कितनी कितना मैदा मैदा मैंने ये दो चम्मच लिया है बड़े वाले ये दो मोटे तो चम्मच मैदा कसा भाजा मुझे एकदम ब्राउन कलर नहीं एकदम ब्राउन नहीं बस थोड़ा आ, इसका कच्चापन निकल जाए इसलिए हम तेज आँच पर नहीं थोड़ा कम कर लेते हैं आँच अच्छा और उस पर धीरे धीरे सर्व साधारण ऐसा भाजपा हाँ ये दूध में हम अभी क्रीम भी मिक्स कर लेते हैं अच्छा। और इसको में ये जो है मैदे को अच्छे देखे से देखे, देखे मिक्स करना है ताकि इसके गांठे नहीं रहे थोड़ा सा ये जो गाढ़ा गाढ़ा हो गया ना इसको मैं बाहर निकाल देती हूँ अभी ये सॉस तैयार है अब इसमें मैं व्हाइट सॉस हाँ, हाँ, था था है। हाँ अब हाँ, इसमें ये कॉर्न स्वीट कॉर्न उकड़ होते का बॉईल किया था आपने नहीं नहीं कच्चे ही हैं हाँ। इसको बॉईल नहीं किया अभी ये सॉस में ही पक जाएंगे हाँ। और मशरूम जुकूनी जुकूनी बेबी कौन कौन। कौन। अब इसमें हम ये हर्ब्स डाल लेते हैं थे। ये मिक्स हर्ब हर्भ है जिसमें कि औरगेनो है और थाइम है बेजिल, है बेजिल है और ये ऑरिगेनो ऑरिगेनो काली मिरी पाउडर मीठ और साल्ट और नमक नमक हमने पहले भी डाला था हाँ, बॉईल करते हुए हाँ, और क्रीम और चीज़ में भी है चीज़ में भी नमक होता है हाँ, इसलिए अभी चीज़ डालने वाले दाएगा हैं हम ऊपर तो इसलिए भी हम इसमें चीज़ कस के डालेंगे आधा चीज़ हम अभी डाल देंगे और आधा चीज़ जब बेक करने के लिए ट्रे में रखेंगे बेकिंग डिश में आधा चीज़ उसमें ऊपर से डालेंगे तो, कितना लिया है चीज़ हाँ पचास ग्राम है उसमें कि आधा मैं अभी डाल रही हूँ हम इसमें पास्ता डाल देंगे पास्ता हम सॉस देख लेंगे कितना सॉस है उसके हिसाब से, से परमा डाल देंगे ताकि ऐसा ना हो कि मुझे पास्ता ज़्यादा हो जाए और सॉस कम रह जाए तो अभी ये इतनी सॉस के हिसाब से इतना पास्ता इसमें मुझे एकदम हाँ हाँ मिक्स है अब ये रेडी है इसको हम अब बेक करेंगे अच्छा ओवन में अच्छा ये तो अभी बन गया। हाँ अभी, अभी हम अभी हम इसको इस बेकिंग डिश में हाँ। बेक करेंगे इसके लिए हमें क्या ये बेक करना पड़ेगा। हाँ बेक करना पड़ेगा क्यों ऐसा बेक करने से इसमें जो ऊपर हम ये ब्रेड क्रम्स डालेंगे चीज डालेंगे अच्छा, तो ये इसमें बहुत सुंदर कलर आता है और हम इसको पीसेस में कट करके सर्व भी कर सकते हैं अच्छा इसलिए इसलिए वैसे तो हम इसको ऐसे भी खा सकते हैं खाने के लिए रेडी है बट इसको ज्यादा सुंदर और ज्यादा अच्छा दिखाने के लिए बेक करेंगे तो बेक करने के लिए हम इसमें डिश में थोड़ा सा बटर लगा लेंगे माइक्रोवे चलने हाँ ये माइक्रोवेव में हाँ, चलने वाली डिश है और ये ब्रेड क्रम्स हैं इसमें भी हम थोड़ा सा बटर मिक्स कर लेंगे अच्छा हाँ क्योंकि जब ये बेक होंगे तो फिर बटर होगा तो अच्छे क्रिस्पी हो जाएंगे क्रिस्पी जाएं। हो जाएगा हाँ। और ये हम जब पास्ता इसमें बेकिंग डिश में ट्रांसफ़र करेंगे हाँ। उसके ऊपर से ये ब्रेड क्रम्स और चीज़ डालेंगे अब हम इसको पास्ता को इस बेकिंग डिश में मिलाए ये पास्ता आप ऐसे स्नैक चाय के साथ भी पीस बेक करने के बाद पीसेस कट करके हाँ, चाय के साथ भी सर्व कर हाँ, सकते हैं क्योंकि पीसेस हाँ पीसेस है तैयार हैं इसके तो अभी ऊपर से हाँ ऊपर से ये थोड़े से ये बटर में कोटेड क्रम्स इसको फिर हम ओवन में 15 मिनट के लिए 180 डिग्री पर बेक अच्छा। करेंगे हाँ। अभी इसमें चीज डाल दिया अब इसको हम प्री हीटेड वन डिग्री के ओवन में बेक, बेक करें।, करें थोड़ा सा अभी हम इसमें कॉर्न के दाने और ऊपर से डाल देते हैं अच्छा। जब वो बेक होके और भी ज्यादा इसको अट्रैक्टिव बना देंगे सुंदर लगेगा बेक करने के लिए है आपण ही पास्त्याची डिश बेक करण्याकरता एकशे ऐंशी डिग्री पंधरा मिनिटांकरता ठेवलेली आहे मग आता पंधरा मिनिट काय करायचं ब्रेक घेऊया ना खमंग मेजवानी स्वाद आणि जेवणातच नव्हे तर जीवनातही सुपर मिक्स मसाला स्पेशल गरम मसाला तयार चिकन मसाला तयार मटन मसाला स्वादिष्ट भोजनाचे रहस्य पोटे मसाले पनवेल स्वप्निल जोशी तरुण सुपरहिट विश्वासार्ह आणि सगळ्यात वेगानं वाढणारा ब्रँड रडे रडेजेसपी तरुण फायनान्शियली स्ट्रॉंग तुमचा विश्वास जपणारी आणि सगळ्यात वेगानं वाढणारी सहकारी बँक ब्रँड म्हणजे स्वप्नील जोशी आणि बँक म्हणजे टीजेएसपी खमंग मेजवानी ब्रेक नंतर खमंग मेजवानी मध्य अपल पुनः एक स्वागत पास्ता मस्त पैकी बेक हो मस्त सुगंध पसर ले तैयार है ना हाँ तैयार बिल्कुल इसके ऊपर जो सुनहरी रंग आ गया है हाँ। इससे पता चल रहा है कि अब ये तैयार है अब हाँ, आप इसको खाने के लिए स्वाद चखने के लिए तैयार हैं हाँ। मी कभी एकदम पास्ता मिलता है हाँ। बस इसको कट करेंगे अच्छा पाहिलं प्रेक्षको ह्याला किती छान असा मस्त गोल्डन रंग आलेला आहे आणि ते कॉर्न पण छान पैकी दिसतात वरती लावलेले आणि मला वाटतं ते ब्रेड क्रम आणि बटर घातल्यामुळे त्याला असा वरून कुरकुरी ऐसे इसको पीसेस मे हम कटकार लेंगे फिर इसको साफ करेंगे मेजवानी खमंग मेजवानी अब आप इसको चक्कर कैसा बना है अभी खा के देखती हूँ मस्त गरम गरम पास्ता आहे आणि इतका चविष्ट झालाय ना खूपच पन छान मस्त आणि ते ब्रेडक्रम टाकले आहेत ना कुरकुरीतपणा पण जाणवतो आहे आणि त्याच्यामध्ये ते कॉर्न आहेत ते पण दाताखाली खूप छान लागतंय हां मस्त झालं आहे अगदी मी जसा बाहेर मिळतो ना त्याच्यापेक्षाही छान झालं आहे थँक्यू मस्त झालं आहे तर प्रेक्षक हो तुमच्याकडे देखील अशा छान छान रेसिपीज असतील आमच्या कार्यक्रमामध्ये सहभागी व्हायचं असेल तर मग वाट कसली बघता लगेच पत्ता लिहून घ्या थमंग मेजवानी ॲट द रेट जीमेल डॉट वर फेसबुक डॉट कॉम स्लैश खमंगूटूब डॉट कॉम स्लैशनबी सुम्त आम से फोन लग नंबर लक्षा नाइन एट सिक्स नाइन डबल जीरो डबल टू टू सेवेन फोर फाइव नाइन डबल फोर नाइन नीलम मैडम तुम्ही आमच्या ह्या कार्यक्रमामध्ये सहभागी झालात आणि व्हाईट पास्ता कसा करायचा ते आम्हाला शिकवलं त्याबद्दल मनापासून तुमचा आभार मिळतो आणि अशा कॉन्टिनेंटल डिशेस तुम्ही बनवत असालच हो पण गरम पोटे गरम मसाला वापरून महाराष्ट्रीयन डिशेस पण बनवत बन राहा जरूर करता ही तुम्हाला पंजाबी खाण्या मे हर प्रयोग में जाता है तो तो आप तो बनाने वाली है ही मुझे पता है और हमारे प्रोग्राम में भी सहभागी हो ये भी मुझे पता है होगिया मैं धन्यवाद देती हूँ यू तर अशा छान छान रेसिपीज आणि नवीन मैत्रिणीला सोबत घेऊन आपण भेटणार आहोत आता खमंग मेजवानीच्या पुढच्या भागात तोपर्यंत नमस्कार